नंबर 1, कुकीज दो ट्रे में रखो, ऊपर बटर पेपर रखकर प्लेट से दबाओ, डो बराबर फैलेगा, फिर बेक करके परफेक्ट कुकी तैयार करो। नंबर 2, फोक में चेन का स्लाइडर फंसाओ, फिर चेन के दोनों साइड डालो, आसानी से जिपर वापस लग जाएगा और मेहनत भी नहीं लगेगी। नंबर 3, हाथ में पाइप पकड़कर एल्जिनेट में डालो, सूखने के बाद हाथ निकालो, अब अंदर सोप बेस डालो, सेट होने पर मोल्ड हटाकर नल पर लगा दो, हाथ धोते समय साबुन रेडी मिलेगा। नंबर 4, प्लास्टिक बोतल का तला काटो, हाथ अंदर डालकर ऐसे फ्राई करो, तेल के छींटे हाथ पर नहीं पड़ेंगे। नंबर 5, कढ़ाई पर धागा बांधो, घोल को प्लास्टिक में भरो, कोने से छोटा कट लगाओ और धागे से काटते हुए गाठिया बनाओ, एकदम बराबर शेप और आसानी से बनेंगे।